Hello and namaste, myself Suraj M. Sahu from Mind Magma, and in today's video we are going to cover about firing of explosives and blasting method part 3. So basically ये जो वीडियो है ये दो पार्ट्स में डिवाइड होगा। तो पहले वाले पार्ट में हम क्या कवर करने वाले हैं, पहले वाले पार्ट में हम कवर करेंगे यूजेस ऑफ एक्सप्लोसिव, चॉइस ऑफ एक्सप्लोसिव, मिस फायर एंड इट्स कॉजेस को, और नेक्स्ट पार्ट में हम कवर करेंगे बाकी पार्ट्स को जो कि हमारा पीपीटी में है। तो पहले हम स्टार्ट करते हैं अपने यूज ऑफ एक्सप्लोसिव्स के साथ। So let's start. What are the uses of explosives? So explosive को कहाँ पे यूज करते हैं? So basically first is blasting and mining of minerals. मतलब minerals जब हम माइनिंग इंडस्ट्री में हम लोग ऑब्वियसली एक्सप्लोसिव्स का यूज करते हैं। ये हो गया हमारा फर्स्ट यूज। सेकेंड हो गया हमारा डेमोलिशन ऑफ बिल्डिंग्स। मतलब बिल्डिंग्स को जब हमें गिराना होता है तो उस टाइम पे भी हम लोग एक्सप्लोसिव्स का यूज करते हैं। ये हो गया हमारा सेकेंड पार्ट। थर्ड पार्ट इज द मिलिट्री पर्पज। मतलब मिलिट्री में, आर्मी में हो गया या फिर नेवी में हो गया या फिर एयरफोर्स में हो गया, ये जो मिलिट्री पर्पज में भी हम लोग यहाँ पे एक्सप्लोजिव्स का यूज करते हैं। चौथा हो गया हमारा सिस्मिक प्रोस्पेक्टिंग। तो सिस्मिक प्रोस्पेक्टिंग क्या होता है? बेसिकली इट इज अ मेथड ऑफ जियोफिजिकल प्रोस्पेक्टिंग। मतलब एक मेथड है जियोफिजिकल प्रोस्पेक्टिंग में जिसमें हम लोग वाइब्रेशंस को सेटअप करते हैं, जैसे छोटे छोटे ब्लास्टिंग करके, और उस वाइब्रेशंस को हम रिकॉर्ड करते हैं और इससे हमें पता चलता है कि उसका जो अंडरलाइंग स्टेटा है उसका नेचर क्या है और उसका एक्सटेंट कितना है जो अंडरलाइंग स्टेटा का। तो ये होता है हमारा सिस्मिक प्रोस्पेक्टिंग। चौथा है हमारा मेटल ब्रेकिंग। मेटल ब्रेकिंग के भी काम आता है एक्सप्लोसिव। देन हमारा नेक्स्ट है हमारा कटिंग डायमेंशनल स्टोन। डायमेंशनल स्टोन मतलब क्या होते हैं कि हमको एक रिक्वायर्ड डायमेंशन के स्टोन जो चाहिए होते हैं उसके लिए भी हमारा एक्सप्लोजन का यूज होता है, एक्सप्लोजिव्स का यूज होता है। और लास्ट है हमारा रोड्स एंड रेलवे कंस्ट्रक्शन में भी हम लोग एक्सप्लोजिव्स का यूज करते हैं। तो ये हो गए हमारे बेसिकली यूजेस ऑफ एक्सप्लोजिव। तो लेट्स गो टू आवर नेक्स्ट पार्ट विच इज चॉइस ऑफ एक्सप्लोजिव। कि एक्सप्लोजिव को हम चूज कैसे करते हैं। तो इसमें भी बहुत सारे फैक्टर्स को कंसीडर किया जाता है बेसिकली। जैसे कि पहला हो गया हमारा एक्सप्लोसिव कॉस्ट, कि एक्सप्लोसिव का कॉस्ट कितना है, उसके अकॉर्डिंग भी हम लोग एक्सप्लोसिव का चूज करते हैं। सेकंड हो गया अपना चार्ज डायमीटर कितना है, उसके हिसाब से हम एक्सप्लोसिव का चूज करते हैं। थर्ड है हमारा रॉक कैरेक्टरिस्टिक क्या है, रॉक का कैरेक्टरिस्टिक जो है उसके अकॉर्डिंग भी हम लोग एक्सप्लोसिव का यूज करते हैं। चौथा है एटमोस्फेरिक कंडीशन, मतलब आसपास का जो एटमोस्फियर है उसका कंडीशन क्या है, उसके बेसिस पे भी हम लोग एक्सप्लोसिव का चूज करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट इज द प्रेजेंस ऑफ वाटर। पानी का प्रेजेंस है या नहीं है, तो फिर उस हिसाब से भी हम लोग एक्सप्लोजिव्स का यूज करते हैं। छठा है हमारा एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स। एनवायरमेंटल के प्रॉब्लम्स क्या है सराउंडिंग में, कि जैसे कि हमारा अगर ब्लास्ट हुआ तो फिर उससे हमारे एनवायरमेंट पे हार्म कैसा पड़ेगा, या फिर एनवायरमेंट के वजह से हमारे एक्सप्लोजन पे कैसा हार्म पड़ेगा, तो उसको भी अंडरस्टैंड करके हम लोग एक्सप्लोजिव लेते हैं। फिफ्थ हो गया हमारे सेफ्टी कंडीशन। नेक्स्ट हो गया हमारा सेफ्टी कंडीशन। सेफ्टी कंडीशंस क्या है उसको भी कंसिडर करके हम लोग एक्सप्लोजिव का यूज करते हैं या फिर चूज करते हैं। फिर उसका नेक्स्ट पार्ट हो गया हमारा एक्सप्लोजिव एटमोस्फियर। एक्सप्लोजन होने के बाद जो एटमोस्फियर रहेगा कैसा रहेगा उसके अकॉर्डिंगली हम लोग एक्सप्लोजिव को चूज करते हैं। तो ये हो गए बेसिकली हमारे क्या क्या फैक्टर्स होते हैं जिसके अकॉर्डिंग हम लोग एक्सप्लोजिव को चूज करते हैं। तो लेट्स गो टू आवर नेक्स्ट पार्ट विच इज मिस फायर। मिस फायर क्या होता है बेसिकली? तो मिस फायर ये होता है कि मिस फायर मीन्स द कंप्लीट और पार्शियल फेलियर ऑफ अ ब्लास्टिंग चार्ज टू एक्सप्लोड एज प्लान। बेसिकली क्या होता है कभी कभी कि जैसे कि हम प्लान करते हैं कि हमारा ब्लास्टिंग ऐसा होना चाहिए, पर होता क्या है, या तो वो पूरा ही फेल कर जाता है या फिर पार्शियल फेल कर जाता है, जिसको हम लोग मिसफायर बोलते हैं। मिसफायर मतलब क्या होता है कि ऐसा एक्सप्लोजन हो जाना या फिर ऐसा एक्सप्लोजन ना होना, तो उसको हम लोग मिसफायर बोलते हैं। जैसा हम चाहते थे वैसा अगर नहीं हुआ, फॉर एग्जाम्पल मिसफायर मीन्स द कंप्लीट और पार्शियल फेलियर ऑफ अ ब्लास्टिंग चार्ज टू एक्सप्लोड एज प्लान। जैसा कि हमने प्लान किया था अगर वैसा एक्सप्लोर नहीं हुआ तो उसको हम मिसफायर बोलते हैं। तो इसके कॉज क्या क्या हो सकते हैं? तो पहला कॉज है हमारा अनस्किल्ड चार्जिंग। मतलब अगर कोई मतलब विदाउट एनी ट्रेनिंग अगर कोई आके चार्जिंग कर रहा है, उसके पास प्रॉपर स्किल नहीं है उस काम के लिए, तो फिर हमारा मिसफायर हो सकता है। ये हो गया हमारा पहला कॉज। दूसरा हो गया डिफेक्टिव एक्सप्लोसिव और डेटोनेटर ऑफ यूज। अगर हम जो मटेरियल या फिर जो एक्सप्लोसिव्स को यूज कर रहे हैं या फिर जो डिटोनेटर को यूज कर रहे हैं, या वो खराब कंडीशन में है, वो अच्छे कंडीशन में नहीं है, या तो वो पहले से ही डिफेक्टिव थे उसको कंसिडर नहीं किया गया, तब ये मिसफायर का इशू या फिर प्रॉब्लम आ सकता है। थर्ड इज अ ब्रोकन इलेक्ट्रिक सर्क्यूट। अगर हमारा जो इलेक्ट्रिक सर्क्यूट है जिसके वजह से हम डेटोनेट कर रहे हैं, या फिर उसके पास कुछ ऐसा प्रॉब्लम हुआ जिसकी वजह से हमारा जो सर्क्यूट है वो ब्रेक कर गया है, तो उसके वजह से भी मिसफायर हो सकता है। चौथा है कि शॉर्टेज इन सप्लाई ऑफ इलेक्ट्रिक करंट। फॉर एग्जाम्पल कि अभी हम लोग जो चार्ज किए हैं उसको ट्रिगर करने के लिए हमें एक इलेक्ट्रिक करंट देना है, पर जितना सप्लाई उसको चाहिए उतना हम नहीं दे पाए। अगर गलती ऐसी हो गई कि उसमें कुछ शॉर्टेज या फिर कमी हो गई, तो उसके वजह से भी ये भी हो सकता है हमारा कॉज जिससे हमें मिस फायर का सामना करना पड़े, मिस फायर हो जाए। और मिस फायर क्या है, ये बहुत डेंजरस होता है, मिस फायर बहुत डेडली
होते हैं, मतलब अनप्रेडिक्टेड ब्लास्टिंग हो सकता है आपके सामने, या फिर उसके बाद उसको हैंडल करना भी बहुत टफ होता है। तो ये हो गया हमारा मिस फायर। सो होप यू अंडरस्टूड दिस पार्ट ऑफ द वीडियो। नेक्स्ट वी विल सी यू ऑन द नेक्स्ट पार्ट ऑफ दिस वीडियो। थैंक यू फ्रॉम माय माइंड।